गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। गेम ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स में मैं राज आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज मैं आपको डोर बेल रिपेयर करने का तरीका बता रहा हूं। इसमें प्रॉब्लम ये है, ये बज रहा है लेकिन धीरे बज रहा है, लेकिन धीरे साउंड है। तो आप नया बैटरी लगा लें। सबसे पहले बैटरी नया लगा लें। मैं बैटरी को चेक कर लेता हूँ। 1.5 वोल्ट की 2 बैटरी लगी हुई, यानी 3 वोल्ट, लगभग 3 वोल्ट मिलना चाहिए। मिल रहा है 3 वोल्ट, ठीक है। अब इसका मतलब कुछ प्रॉब्लम या तो पीसीबी से है या स्पीकर से है। जब आप इसको शॉर्ट कर रहे हैं स्विच वाले वायर को, तो ये वाली एलईडी देखिए पूरे हाई इंटेंसिटी के साथ, मैक्सिमम इंटेंसिटी के साथ जल रही है, ठीक है। जब ये मैक्सिमम इंटेंसिटी के साथ जले और आपका फिर भी ये स्लो बजे, तो समझ जाइए ये स्पीकर प्रॉब्लम है। मैं दूसरा स्पीकर कनेक्ट करके आपको दिखा देता हूँ। बहुत केसेस में पीसीबी से भी होता है, लेकिन यहाँ स्पीकर से देख लीजिए। एक बार फिर से मैं बजा देता हूँ, धीरे बज रहा है। अब मैं यहाँ से इसको निकालता हूँ और यहाँ से इसको निकाल कर इसमें लगाता हूँ। ठीक है, अब देखिए आप फील कर रहे होंगे काफी तेज आवाज है उससे। ठीक है, तो आप जब भी इस तरह का प्रॉब्लम हो, आप सीधा सीधी क्या करें, इसको बदल दें। जब ये इंडिकेशन तेज जले, ये तेज जले और फिर भी आवाज धीरा रहे, तो आप क्या करें, स्पीकर को चेंज कर दें। तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में। मैं अब इसको इसमें लगा दूंगा, ठीक है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।